आज मैं हमारे पार्टी नेताओं के साथ मिलकर मेट्रो ट्रेन में जुबली बस स्टेशन से इमलीबन बस स्टेशन तक, महात्मा गांधी बस स्टेशन तक आया हूँ। बहुत खुशी की बात है, ये तीसरा फेज प्रारंभ हुआ है। मगर दुख की बात भी है, पुराना शहर पूरा सिटी के हाईटेक सिटी से लेकर सिकंदराबाद से लेकर अफजलगंज से लेकर एलबी नगर तक, नागौल तक आज मेट्रो स्टेशन प्रारंभ हुआ है। मगर मैं पूछना चाहता हूं, क्यों पुराना शहर में लगातार 6 साल से टीआरएस सरकार आने के बाद पुराना शहर में क्यों मेट्रो ट्रेन का कार्यक्रम, पिलर डालने का कार्यक्रम, मेट्रो ट्रेन लाने का कार्यक्रम क्यों प्रारंभ नहीं कर रहे? यह केसीआर जवाब देना पड़ेगा। केसीआर के साथ मिलजुल के काम करने वाले, केसीआर को हर विषय को समर्थन करने वाले, केसीआर के साथ इलेक्शन में समझौता करके राजनीति चलाने वाले मजलिस पार्टी, अगर इसको जिम्मेदारी है, मजलिस पार्टी दबाव के कारण, मजलिस पार्टी रोकने के कारण आज पुराना शहर में आज मेट्रो ट्रेन का लाइन का निर्माण नहीं हुआ है, इसका कोई जिम्मेदारी है तो मजलिस पार्टी। मैं चाहता हूं, क्यों पुराना शहर का जनता को मेट्रो दूर किया है? पुराना शहर का जनता को पूरा अधिकार है, मेट्रो पुराना शहर में भी आना चाहिए। पुराना शहर में चार मीनार है, फलकनामा पैलेस है, मक्का मस्जिद है, सालार जंग म्यूजियम है, सभी देखने के लिए अलग अलग शहर से जनता, दुनिया का जनता भी आते हैं। और पुराना शहर में आज तक मजलिस पार्टी के कारण कोई विकास नहीं हुआ है। मजलिस पार्टी दादागिरी, गुंडागिरी के कारण कोई विकास नहीं हुआ है। मजलिस पार्टी सिर्फ राजनीति चलाते हैं। मजलिस पार्टी पुराने शहर विकास का आज तक कोई कदम नहीं उठाए। करोड़ों रुपए खर्च कर तुम बताते, पैसे किधर जाता पता नहीं। मैं इसीलिए टीआरएस पार्टी से, सरकार से ये डिमांड कर रहा हूं, केंद्र सरकार जो 1400 करोड़ रुपए पैसे मेट्रो ट्रेन के लिए दिया है, उसमें पुराना शहर फलकनामा तक मेट्रो ट्रेन जाने का कार्यक्रम है, उस एक्शन प्लान में है। मगर अभी तक उस एक्शन प्लान अफजलगंज में रोक दिया है, इमलीबन बस स्टैंड में रोक दिया है। उससे आगे पुराने शहर में जाना जरूरी है। हम भारतीय जनता पार्टी के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा यही डिमांड कर रहे हैं, तेलंगाना सरकार को पुराना शहर में ये मेट्रो ट्रेन लाना चाहिए, यही मेरा डिमांड है।